السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال الله سبحانه وتعالى يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگو دوستو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت میں, مبارک زندگی میں ایک واقعہ ہے کہ نبوت سے پہلے ایک مرتبہ مکہ مکرمہ میں زبردست قحط پڑا, اور سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ قحط ایسا تھا کہ لوگ جو ہے یعنی ہر گری پڑی چیز کھا رہے تھے, اتنا زبردست قحط تھا. تو اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی وحی نہیں آئی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اخلاق نبوت سے پہلے بھی اعلیٰ پیمانے پر تھے. نبوت سے پہلے, نبوت کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو اخلاق کے اونچے پیمانے پر, اعلیٰ مقام پر اللہ نے آپ کو فائز فرمایا تھا. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, اخلاق مبارکہ کے بہت اونچے مقام پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو رکھا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زندگی کے ایک ایک لمحات یہ ہمارے لیے نمونہ ہے, رہبری ہے. تو جس وقت مکہ مکرمہ میں قحط تھا, اس وقت قریش میں سب سے زیادہ خوشحال دو لوگ تھے. ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دوسرے آپ کے چچا حضرت عباس. یہ دو ساتھی تھے, دو لوگ تھے. یعنی خوشحالی جو ہے بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرے سے نکل کر تشریف لائے غسل کر کے, ابھی آپ کے سر مبارک پر پانی ٹپک رہا تھا, تو صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نراک طیب النفس, بہت ہی خوش مزاج اور خوشحال دیکھ رہا ہوں. تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں, ان نعمتوں کا مذاکرہ کر رہے تھے. تو آپ نے فرمایا لا بأس بالغنا لمن اتق اللہ عز وجل, خوشحالی میں, مالداری میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, مگر یہ کہ اللہ کا ڈر ہو, کماتے ہوئے, خرچ کرتے ہوئے, اس مال کو استعمال کرتے ہوئے. تو اس قحط کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عباس, روایت میں آتا ہے یہ دونوں پورے قریش کے لوگوں میں سب سے مالدار خوشحال تھے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ مل کر تجارت فرمائی تھی, اور تجارت میں شراکت, پارٹنرشپ تھی. یہاں تک کہ اللہ تعالی نے جیسے وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, اللہ نے آپ کو بہت خوشحال بنا دیا تھا. یعنی سوچیں, قریش کے دو بڑے مالدار, ایک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ. اس موقع پر کیا عمل آپ نے کیا, یہ ہمارے لیے نمونہ ہے. اللہ تعالیٰ جب کسی کو خوشحال رکھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ید العلیا خیر من ید السفلی, اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے. ید العلیا دینے والا ہاتھ, خرچ کرنے والا ہاتھ بہتر ہے من یدی السفلی. تو اللہ تعالیٰ جب کسی کو
ये नेमत अता फरमाए कि अल्लाह ताला ने उसको खुशहाली दी है, अल्लाह ताला ने माल की नेमत से नवाजा है, तो उस मौके पर क्या करें? सबसे बड़ी जो उस मौके की जो इबादत है, जो खूबी है, जो सिफत है, उसका नाम है मुवासात। उसका नाम है मुवासात। अल्हम्दुलिल्लाह अभी कुछ ही दिनों में रमज़ानुल मुबारक अल्लाह ताला हम सबको दे रहे हैं। अल्लाह ताला उसके अनवार और बरकात से हम सबको मुस्तफीज फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की और पूरी उम्मत की मगफिरत फरमाए। तो इस महीने का एक बहुत ऊंचा अमल, इस महीने का एक बड़ा ताकतवर अमल क्या है? वो है मुवासात। यह मुवासात कितना बड़ा अमल है आप देखें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान के आखिर दिन, रमजान शुरू होने से पहले दिन एक खुतबा आपने इरशाद फरमाया। उस खुतबे में आपने फरमाया कि या अय्युहन नास قد أظلكم شهر عظيم مبارك, ऐ लोगो एक बहुत बेहतरीन अजमत वाला बरकत वाला महीना तुम्हारे ऊपर आ रहा है। और उस खुतबे में आपने रमजानुल मुबारक का तारुफ फरमाया। रमजान है क्या चीज, रमजान है क्या चीज? तो उस खुतबे में आप ये देखें कि कहीं ये नहीं फरमाया कि हुआ शहर उस सयाम, ये रोजों का महीना है, ये नहीं फरमाया। ये फरमाया कि अल्लाह ने रोजों को फर्ज किया है। जालल्लाहु सियामहु फरीदा, अल्लाह ताला ने रमजान के दिन में रोजों को फर्ज कर दिया। वह क़याम लैलिही ततव्वुअ, और रात का जो क़याम है तरावी तहज्जुद, इसको अल्लाह के तकर्रुब का जरिया बना दिया। समझ रहे आप उस खुतबे में, लेकिन आपने उस खुतबे में जिस चीज का तारुफ फरमाया, आपने फरमाया हुआ शहरुल मुवासात, हुआ शहरुल मुवासात। लोगों जानते हो ये कौन सा महीना है? शहरुस सब्र, ये सब्र का महीना है, शहरुल मुवासात है। मैं ये खूबी, ये सिफत मैं अर्ज करना चाह रहा हूं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रमजानुल मुबारक के जरिए हमारे अंदर क्या खूबी देखना चाहते हैं। रमजानुल मुबारक एक मश्क है, एक तरबियत का महीना है। रमजानुल मुबारक एक तरबियत का महीना है। 29 रोजे अल्लाह ताला बंदों पर फर्ज फरमाते हैं, तरावियां पढ़ते हैं, लेकिन जब रमजानुल मुबारक का चांद, रमजान खत्म हुआ, फिर शव्वाल का चांद निकल आया, तो रोजे खत्म। बस कम खुशनसीब लोग हैं जो नवाफिल रोजों का एहतमाम करते हैं, वरना तो आम तौर पर रमजान के रोजे रख लिए और रखने के बाद फिर उसके बाद जो है ना देखेंगे अगले साल। बहुत कम है तबका, लेकिन रोजे खत्म हो गए, तरावी भी खत्म हो गई, लेकिन उस महीने के जरिए जो तरबियत अल्लाह ने की है, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सिफत हमारे अंदर पैदा करना चाहते हैं, जो देखना चाहते हैं, वो असल चीज क्या है? रोजे तो खत्म हो जाएंगे 30 दिन में, तरावियां भी खत्म हो जाएंगी, लेकिन साल के 11 महीनों में एक खूबी के साथ तुम चलो, एक सिफत के साथ चलो, वो क्या है? हुआ शहरुल मुवासात। मुवासात ये अरबी लफ्ज है, मुवासात बाबे मुफाअला से। मुवासात कहते हैं किसी के गम को समझना, किसी के दर्द को समझना, किसी की तकलीफ को समझना, और समझकर उसकी तकलीफ को दूर करने की फिक्र करना। समझ रहे हैं? हाँ। किसी के दर्द को समझ, क्योंकि पूरे दीन की जो बुनियाद है, दीन क्या है? अद्दीन अन नसीहा, अद्दीन अन नसीहा अरबी ग्रामर में है मुब्तदा खबर। जब यह जुमला आता है तो उसका माना ही कुछ और होता है। दीन खैरखाही का नाम है, नहीं है, इसका तर्जुमा यह नहीं है। इसका तर्जुमा यह है दीन ही खैरखाही का नाम है, खैरखाही ही दीन है, और जहां दीन है वहां खैरखाही होती है। यह अरबी ग्रामर के एतबार से यह माना होता है। दीन खैरखाही का नाम है, यह कंप्लीट तर्जुमा नहीं है। दीन ही खैरखाही है, जहां खैरखाही है वहां दीन है। बस किसी आदमी में दीन है, उसका थर्मामीटर क्या है, उसकी अलामत क्या है? उसके अंदर भलाई का जज्बा होता है, दूसरों को भला चाहूं, अल्लाह के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए मैं किसी का भला चाहूं, मैं दूसरों के काम आऊं,
दूसरों को नफा पहुंचाऊं, दूसरों को मेरे, क्योंकि एक सोच ये है कि मेरा भला हो, मेरा फायदा हो, मुझे फायदा पहुंचे, एक सोच ये है। इस मिजाज के साथ जब इंसान चलता है वो इंसान बड़े नुकसान में रहता है। और जो इंसान इस मिजाज के साथ चलता है कि मैं दूसरों के भलाई में, दूसरों के फायदे में, दूसरों की नफे में मैं काम आ जाऊं, ये सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला एक उसूल बयान कर रहे हैं कुरान पाक में, वअम्मा मा यनफउ नास फयमकुथु फिल अर्द। जो आदमी दूसरों की खैरखाही का जरिया बनता है, अल्लाह उसके कदमों को जमा देते हैं। ये कुरान में सूरह रअद में, वअम्मा मा यनफउ नास फयमकुथु फिल अर्द। जो आदमी इस जहन से चलता है कि मैं दूसरों का भला चाहूं, दूसरों की यानी मतलब खैरखाही करूं, मुझे कैसे खैरखाही करूं, फयमकुथु फिल अर्द, फर्द है मिलकर करेंगे, अल्लाह उस कम्युनिटी में उनके कदमों को जमाएंगे। कदम जमाने का मतलब क्या है, बात उनकी चलेगी, वो लोग मुअस्सिर बनेंगे, असर डालने वाले बनेंगे। एक सहाबी हजरत जरीर रजी अल्लाह ताला बड़े खूबसूरत, यूसुफ हादिहिल उम्मा, इतने खूबसूरत थे कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला कहते थे ये इस उम्मत का यूसुफ है। हजरत जरीर इब्न जरीर अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला ये शहजादे थे यमन के। रमजान अल मुबारक में उन्होंने इस्लाम कबूल किया। रमजान के बाद 6 महीने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, क्योंकि रमजान के बाद से लेकर रबीउल अव्वल के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हो गए। बिल्कुल आखिरी दौर में 6 महीने की सोहबत वो सहाबी ने पाई, तो कहते हैं कि मैं जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे दावत दी तो मैंने इस्लाम कबूल किया। और फिर आपने फरमाया, असल में ये बात इसलिए कह रहे थे कि एक मरतबा वो बाजार गए, मार्केट गए घोड़ा खरीदने के लिए। जब वो गए मार्केट में तो एक आदमी घोड़ा बेच रहा था 300 दिरहम में, तो हजरत को वो घोड़ा पसंद आ गया, कहने लगे कि ये बहुत अच्छा घोड़ा है, मैं इसे इसको खरीदना है। तो बेचने वाले ने कहा कि ये 300 दिरहम है, तो हजरत जरीर ने फरमाया नहीं, इसकी कीमत थोड़ा ज्यादा है, देखिए ना इसकी कीमत थोड़ा ज्यादा है। सहाबा जो है ना, उनका मिजाज देखें, ग्राहक जितना पूछे उतना अगर कोई दे दे, ये तो इस उम्मत गिरते गिरते यहां तक पहुंच गई कि जिस किसी से अगर माल लिया है तो वापस नहीं हो रहा। सहाबा इल्म पर कैसे अमल करते थे, उनका इल्म कैसा था, उनका इल्म अमल पर, उनका इल्म तकवे पर, उनका इल्म पाक जिंदगी की तहारत पर उन्हें ले जाता था। भाई हमने इल्म हासिल किया तो अमल करना है, सुना है तो अमल करना है। तो उन्होंने कहा कि ये 300 दिरहम, कहा नहीं इसकी कीमत ज्यादा है, आपको कैसे पता, इसलिए कि देखो मैं यमन का रहने वाला हूं, इस घोड़े की नस्ल को जानता हूं, इस नस्ल का जो घोड़ा है वो बहुत कीमती होता है, तुम्हें पता नहीं। कहने लगे मुझे पता है, मुझे जरूरत है, इसलिए मैं कम में बेच रहा हूं। बाद मरतबा आदमी इस पोजिशन में आता है, हाँ अब उसका एडवांटेज उठाएं, अब आए मजबूरी पे, अब मैं उससे डील करूं, उससे सौदा करूं। हाँ होता है बाज मरतबा जमीन खरीदने में, प्लॉट खरीदने में, घर खरीद चीजों के खरीदने में आदमी मजबूर, कीमत से भटकर जो है ना वो देता है, मजबूर है वो, उसकी ऑपरेशन होती है, उसकी जरूरतें होती है, पता नहीं शादी क्या कुछ होती है इंसान की जरूरतें। तो हजरत जरीर ने फरमाया नहीं इसकी कीमत बढ़ाओ, कहा कि 500 दे दें, कहा नहीं तुम गलत बेच रहे हो, कहा 800 दिरहम में इसकी कीमत है। तो उन्होंने उसको डील किया, 800 दिरहम लेकर वो जब चलने लगे तो हजरत जरीर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ एक शख्स थे, उन्होंने पूछा ये आदमी 300 में बेच रहा था, 500 एक्स्ट्रा देने की क्या जरूरत थी। होता ना अम्मा, जब 300 में काम हो रहा है तो 500 क्या कहेंगे हम, कैसी डील है ये। अल्लाहु अकबर, आदमी अपना अपने आप से सवाल करे ये डील कैसी है। अगर खुदा ना खास्ता ये जहन में आए कि ये डील तो बहुत ही यानी नौजबिल्ला नहीं कहना चाहिए जबान से कि ये तो बिल्कुल नादानी की डील थी, तो फिर
हम खुद अपने आप से सवाल करें, एक आदमी 300 में चीज बेच रहा है, खरीदने वाला 800 में लेकर 500 एक्स्ट्रा देकर जा रहा है, तो कैसा मामला है? तो उन्होंने इस मौके पे फरमाया, जिस वक्त मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस्लाम लाने के लिए आया था, आपने उस वक्त मेरा हाथ पकड़ के कहा था, जरीर तशहद बी अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व तुकीमुस्सला व तुतुज़्ज़का व तहज्जुल बैत, और छठी चीज कही थी कि अन्नुस्हु लिकुल्ली मुस्लिम। पांच बातें कहने के बाद फरमाया, जरीर एक बात का हमेशा इकरार करो, हर एक का भला चाहोगे, हर एक का भला चाहोगे, बस तुम इसको जहन में रख लो। उसके बाद से मैंने यह तय किया, 300 में ले लेता तो मैं अपना भला सोचता, हालांकि उस घोड़े की कीमत मैंने ज्यादा नहीं दी, उसकी कीमत उसको बराबर पहुंचाई, 800 देकर जा रहा हूं, यह असल में उसका भला। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान मुबारक के जरिए हमारी जो तरबियत फरमाई है वो ये है कि हमारे अंदर मुआसात पैदा हो, हम दूसरे की भूख को समझें, दूसरे की तकलीफ को समझें। ये एक ऐसी खूबी है, यह ऐसी सिफत है मुआसात। अल्लाह अकबर। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर, सहाबा का दौर, ताबईन का दौर, इस खूबी से, इस किरदार से, इस नूरानी सिफत से पूरा मुआशरा भरा हुआ था। हर एक इस जहन से चलता था कि मैं दूसरे को फायदा पहुंचाऊं, मैं दूसरे का भला करूं। और यह इस्लामी मुआशरत का ऐसा रोशन पहलू है, ऐसा नूरानी अमल है जिसकी नूरानियत, जिसकी रोशनी पूरे अक्वाम आलम के लोगों पर पड़ रही थी, लोग देख रहे थे, और मुसलमान को लोग इसी सिफत से पहचानते थे कि मुसलमान हर एक का खैरखा होता है। बस वो किसी का बुरा नहीं चाहता, वो बदखा नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुवासात की तारीफ फरमाई, ईमान की अलामत बताई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौका ढूंढते थे, मौका ढूंढ रहे हैं कुरैश। कुरैश में दो बड़े मालदार हैं उस मौके पर, एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक हजरत अब्बास। दोनों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अब्बास के पास गए, फरमाया, चचा जान मक्के में कहत है, लोग परेशान हैं, अल्लाह ताला ने मुझे और आपको खुशहाल बनाया है, अल्लाह ने हमें आपको खुशहाल बनाया है, तो मेरी एक राय है कि हम अपने चचा हजरत अबू तालिब के पास जाएं और जाकर उनका जो खर्च है, उनके जो बच्चे हैं, जरा उसको हम अपने ऊपर ले लें। सोचे, ये है रमजान मुबारक। रमजान हमें कहां पहुंचाना चाहता है? साल के 11 महीने माशरे के अंदर इस खूबी के साथ रहें कि हम एक दूसरे की दर्द को, दूसरे के गम को, तकलीफ को देखकर, ये दीन की बुनियाद है। जो मुसलमान दूसरे का भला चाहे वो कभी दूसरे को झूठ नहीं बोल सकता है, बोल सकता है, कभी झूठ नहीं बोलेगा। झूठ बोलने का मतलब ये है कि मैं आपके साथ धोखा कर रहा हूं। वो मुसलमान जिसके अंदर खैरखाही का जज्बा है वो कभी किसी की गीबत नहीं करेगा। गीबत बदखाही का नाम है, भलाई का नाम नहीं है, गीबत अच्छाई का नाम। एक मुहद्दिस है, उनकी मजलिस चल रही थी, अचानक उन्होंने पूछा, फलां साहब नजर नहीं आ रहे, कहां हैं, कैसे हैं, खैरियत है? तो बाद में एक साहब आके कहने लगे, हजरत वो तो आपके बारे में बहुत बुरा कहता है और आप उसकी खैरियत पूछ रहे हैं। तो मुहद्दिस कहने लगे, देखो दो बातें हैं, मैंने खैरियत पूछी, उसने बुराई की, दोनों में ये बताओ कि अच्छा अमल कौन सा है। कहने लगे कि खैरियत पूछना। फरमाया, तुम मुझे अच्छे अमल से रोक रहे हो। जिंदगी में ऐसे कई मौके आते हैं कि भाई फलां आपके बारे में ये कह रहा है, फलां आपके बारे में ये कह रहा है, फलां आपके बारे में, वो उसका काम है, वो उसका अमल है। लेकिन मैं इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खुतबे में फरमाया, हुआ शहरुल मुवासात, यह गमखारी का महीना है, हमदर्दी का महीना है, एक दूसरे के गम को, दर्द को, तकलीफ को समझने का महीना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक में जो दर्द था, जो गम था, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, छोटी छोटी चीज
खाने पीने और कपड़ों से लेकर जरूरतों से लेकर यहां तक कि आप ये आदमी इस रास्ते पर चलेगा तो जहन्नम में जाएगा। आपके दिल के गम और दर्द की कोई जो है ना दुनिया में मिसाल नहीं पेश कर सकता। अल्लाह गवाही दे रहे हैं, अल्लाह तसल्ली दे रहे हैं, لست عليهم بمسيطر لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسف। अब तक आप गम ना करें दोस्तों, ये है अद्दीन अन नसीहा। क्योंकि रोजे 30 दिन में रुखसत हो जाएंगे। देखिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के महीने में हमें यह समझा रहे हैं कि इबादत ये पहला कदम है, लेकिन इस इबादत का दूसरा कदम जो इस इबादत से अल्लाह हमारे अंदर क्या देखना चाहते हैं, वो ये देखना चाहते हैं कि दर्द दिल के लिए पैदा किया इंसान को, कि इंसान को अल्लाह ने पैदा क्यों किया, वो इस दर्द को समझे। हमारे जहन में हो कि कितने लोग हैं जिनको मैं जानता हूं, वो किस हाल में है, उनकी क्या जरूरत है। काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतफक्कदु अस्हाबहु, आप सहाबा के तफक्कुद करते थे, साथियों की खबरगिरी करते थे, किसको क्या जरूरत है, किसकी क्या हाजत है, किसकी क्या। और ये महीना बेहतरीन महीना है, ये महीना तो इतना बेहतरीन कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबत बढ़ रही है। करीहिल मुरसल, यानी जोर से जैसे हवा चलती है, हवा जोर से जब चलती है तो उसका असर बाहर नजर आता है, चीजें उड़ने लगती हैं, चीजें उड़ने लगती हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत इस तरह, अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला हमें ये खूबी पैदा करने की है ना। जब आदमी किसी का खैरख्वाह होता है तो आदमी जो है किसी की बुराई नहीं चाहता। असल खैरख्वाही क्या है, असल खैरख्वाही दूसरे के दर्द को, दूसरे के गम को सोचे। तो हजरत अब्बास, हजरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंच गए, अबू तालिब से कहा, तो अबू तालिब ने कहा देखो ये अकील जो है ना इसको मेरे पास रहने दो, ये मेरी खिदमत करे। और रहे बात जाफर और अली रजी अल्लाह अन्हुम, आगे चल के बने, फरमाया इन दोनों को तुम ले लो। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को ले रहे, आपने ले लिया, और हजरत अब्बास हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु को ले लिया। और सिर्फ एक दो महीना नहीं, रिवायतों में आता है कि उस वक्त तक जब तक के वो खुद कफील नहीं हो गए, अल्लाह ताला ने जब तक उनके हालात नहीं, हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है जब तक हबशा की हिजरत नहीं फरमाई, वो हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की जेर सरपरस्ती थे, उनका खर्चा खाने का पीने का उनके पहनने का सारा खर्चा मेरे ऊपर है। इसको कहते हैं मुवासात। तो हमारी हमें यह सोचना है, हमें अपने आप को इस पर तैयार करना है कि रमजानुल मुबारक में अल्लाह, जहां मैं एक तरफ इबादतों की तरतीब बना रहा हूं, कुरान पाक की तिलावत की तरतीब बना रहा हूं, तरावी की तरतीब है, इसी तरह मैं एक तरतीब मुझे ये बनानी है, और अल्लाह ताला मुझे अल्लाह ताला को ये मतलूब है, और अल्लाह ताला इस मुबारक महीने के आमाल के जरिए अल्लाह ताला मेरी तरबियत फरमा रहे हैं कि मैं उस सिफत को आऊं, मैं उस खूबी को आऊं। क्योंकि यही खूबी दिलों के पलटने का जरिया है, यही सिफत दिलों के पलट जाने का जरिया है। एक चरवाहा बकरियां चराते चराते खैबर के मौके पर सहाबा के खेमों के पास पहुंच गया, तो उनकी जिंदगियां देखी, उनके हालात देखे, तुम्हारे सरदार कहाँ हैं, कहा वो फला खेमे में। अच्छा, खेमे में है तुम्हारे सरदार, इतने सादे। जाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, दिल की दुनिया पलट गई, फौरन इस्लाम कबूल किया। कहने लगे कि मैं इस्लाम कबूल करने से पहले कहा कि अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूं तो मुझे क्या मिलेगा, कहा अल्लाह ताला खुश हो जाएंगे, जन्नत मिलेगी, हम तुम्हें गले लगाएंगे, हमारे भाई बन जाओगे। कहा मैं तो बिल्कुल रंग मेरा सियाह है, पसीना पसीने की बदबू आ रही है, और मैं चरवाहा हूं, मैं किसी और के जो है ना बकरियां चरा रहा हूं। नहीं, बस तुम इस्लाम कबूल कर लो, बस अल्लाह ताला तुम्हें ये सारी नेमतों से नवाजे। फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। कबूल करने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जो बकरियां हैं ना, हालांकि वो बकरियां किसकी थी उस मौके पर, उन लोगों की थी जो दुश्मन जो जंग के लिए आए थे, लड़ने के लिए मुसलमानों के खिलाफ।
हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, ये बकरियां उन्हें वापस पहुंचा। दुश्मन की बकरियों को पहुंचाया जा रहा है, भाई वापस कर क्या जाओ। क्या बता रहे हैं? जिस दीन को तुमने कबूल किया है ना, उस दीन की बुनियाद खैरखाही पर है, किसी का बुरा चाहने पर नहीं है, हत्ता कि दुश्मन ही क्यों ना। अल्लाह हमें इस पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।